मुझे बदलनी है दुनिया और तुम्हें बदलने हैं घर। करने से बातें हो जाती हैं ताज़ा वो यादें कि कैसे करा मैंने शुरू था तब कोई नहीं था मेरे साथ में, तो आईने में बैठा गुरु था बस। कहते थे लोग तेरे बस की नहीं था, मेरा दिल भी नादान था मानता सच, पर कुछ नहीं ऐसा जो तू नहीं कर सकती। अब कहता है आईना कहते हैं बड़ी बात इंडस्ट्री के लोगों से पूरी पिक्चर बची है अभी लोगों से। मेरे किस्से सुनोगे तो रो दोगे, लश्करी खुशी बच्चों दिनी दोनों से भली बात थी। हमें रोका था बहुतों ने, मुझे तुम क्या है रोकोगे, बिजनेस बना देंगे नोटों के अगर मेहनत को पैसों से तोलोगे। संगीत को सब किया समर्पित, लिखे दिल से गाने मेरी अमर गीत। बिगी बात को सुन गया सफर भी, मेरी बातें हैं रोनों को कलर थी। मेरी माँ से पूछना मेरे बारे में, बाप से लड़ी वो बेटे को गाने दे साथ में।